ये हिडन मिस्टेक फ्रूट्स को फ्रिज में भी जल्दी खराब कर देती है। स्पेशली ग्रेप्स और बेरीज 2-3 दिन में सॉफ्ट और अजीब लगने लगते हैं और आधे फ्रूट्स बिना खाए ही वेस्ट हो जाते हैं। गेस्ट्स आ जाएं तो फ्रूट्स फ्रेश भी नहीं दिखते। तब मैंने ये फ्रूट फ्रेशनेस कीपर यूज करना स्टार्ट किया। इसके बाद फ्रूट सॉगी होना ऑलमोस्ट बंद हो गए और फ्रिज में भी ज्यादा फ्रेश रहते हैं। ऑनेस्टली अब फ्रूट्स ज्यादा फ्रेश और प्रेजेंटेबल लगते हैं इवन आफ्टर डेज। समर में जेन्यूनली बहुत यूजफुल लगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।